Hi guys, let's begin with lesson 14, the law relating to stamps. Now this act has gone through an amendment in 2020. We will be covering the amendments as well. So first let's begin with what do you mean by the term stamps. So stamps is nothing but a tax on documents. So whenever you go to purchase a house, there would be a sale deed made, right? So this sale deed will have to be stamped according to the Indian Stamp Act and the duty will be collected. Now, whenever you pay the tax, who do you pay the tax to? You pay the tax to the government. So the government earns money. So we can say that the stamps provides a source of revenue to the government, source of revenue to the government. So whenever any legislation, law, act provides revenue to the government, we call it as a monetary legislation or a fiscal legislation. So we can say that the Indian Stamp Act 1899 is a fiscal legislation which covers levying of stamp duty, or simple words, tax on certain documents such as sale deed, gift deeds, mortgage deeds, various kind of affidavits. There is stamps on all of these. Now, what if I don't pay the stamp duty? The act also has a provision for providing penalty for not paying the stamp. Now, stamps in India are generally of two kinds. One is the adhesive stamps, which I think you must have seen whenever you're sending a letter or there is a notary being done. So a adhesive stamp is used. Adhesive is something which is stick on the document or the envelope or any kind of instrument. The second is something which is called as an impress stamp. Have you seen something like this? I believe you must have. Where have you seen this kind of document? On high value transactions, what do you think? The first kind of stamp will be used or the second time? Will the adhesive stamp be used or impress stamps? So the answer is impress stamps. Because agar 10 lakh rupee ki duty I pay karne ko, can you stick all these chotu chotu things? Answer is no. That time you require these kind of documents. Now this is generally whenever sale deed is made, mortgage deed is made, partition deed is made, deed of partition is made, share purchase agreement, share transfer agreements, all of that we will see are on this paper. Even as a company secretary or a chartered accountant, when they do their articleship, it is on this paper as well. Okay, there have been with time newer modes of stamping which have come in, like your franking, where you go to the bank and then you pay the amount to the bank and then they will give you a letter that you paid it. It's franking, it's a different mode of stamping. Then comes your electronic stamping, e-stamping, which is now again there where you go directly to the website. You don't need to get into these papers. You just go online, pay it and get a challan or an e-challan or a receipt. And that is again sufficient. So with time, the modes of stamping have changed. Now, recently, there was an amendment in December 2020. Let's see what are those amendments. Firstly, this amendment was proposed in the Finance Act 2019 and got effective in December in 2020. Now the thing is, why was this amendment made? Now, obviously, with time, acts require change. Now, the authorities or the legislators, the parliament, they thought that there are very loopholes and they lose revenue, stamp duty due to some things which they have plugged in. We'll see what are those. So, to ensure that there is zero evasion of the stamp duty, they have done something. Secondly, to provide e-stamping, also they have to facilitate ease of doing business.
and they wanted to bring in a uniformity in the rates of the stamp. We'll see what are these amendments in detail, and we'll cover all the major ones. Now, the first one, stamp duty on shares. Priorly, we believed that stamp duty will be levied only on physical shares, transfer of physical shares. Matlab kya? I believe you must be having an idea, or if you don't, I'll just explain. So let's say if Mr. A has shares, okay, in a company, and this is the share. Let's say he wants to transfer it to Mr. B. So can you just pick up a share and give it? No. You will need to make a document which is called as a share transfer deed. So there will be a share transfer form, I could say, where it will be written that Mr. A is the transferor, Mr. B is the transferee, the buyer, and this is the value of consideration. And is document ke upar kya lagta tha? Stamp duty was leviable. Ab kitni stamp duty rahegi wo schedule 1 mein of the act mein likha rehta hai. Koi bhi transaction agar tumko janna hai, koi tumko puchega ki stamp duty kitne hai mergers and amalgamation pe, takeovers mein, so you will simply say as specified under schedule 1. You will have to open your schedule 1 and see. Now when it comes to electronic trading, okay, DMAT shares, अभी physical shares और दूसरे होते जो DMAT shares होते हैं. DMAT shares पे before 2020 amendment there was no stamp duty on transfer of shares. So for example, मेरे पास में मेरा DMAT account है, DMAT account. अब DMAT account के अंदर सोचो मेरे पास में कोई broker है, Sharekhan हो गया, Zerodha हो गया, ICICI डायरेक्ट सिक्योरिटीज, ये सब तुम्हारे डीमैट अकाउंट्स है जिसमें से तुम ट्रेडिंग करते हो. अब जब तुम ट्रेड कर रहे हो तो तुमने सेल कर दिया, यू सेल योर शेयर्स. अब इसके ऊपर पहले स्टैम्प ड्यूटी नहीं लग रहा था, अभी गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, इसके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी भी लगेगा जस्ट लाइक ट्रांसफर. सो लेट्स रीड. स्टैम्प ड्यूटी वॉज अर्लियर एग्जेम्प्ट बट नाउ ऑनवर्ड इट विल ऑल्सो बी लायबल ऑन DMAT shares or online shares. So one of the biggest advantage of being in DMAT shares pehle tha ki stamp duty nahi lagta hai, but abhi iske upar bhi stamp duty lagegi. So this is the biggest change, or jo bhi amendment aur bhi hai, it is with relation to give effect to this only, to give effect to collection of stamp duty on this e-transactions, e-DMAT accounts, etc., online shares. तो देखेंगे हम लोग कौन से amendments है और इसको facilitate करने के लिए क्या क्या किया है. तो biggest change in the Indian Stamp Act, DMAT shares will also be liable to stamp duty, which was earlier exempt. This is the biggest change. And traders like me who love to trade will be a very big disadvantage, because this was the biggest benefit DMAT shares रखने का, कि stamp duty नहीं लगती है, आराम से buy sell करो. अब मैं receipt देखूंगा तो मेरे को वहां पे थोड़ा पैसा कटा हुआ दिखेगा, additionally brokerage भी कटता है और अभी stamp duty भी कटेगा. Okay, so most of the changes in the amendment act are with respect to give effect or to facilitate this, such as how much stamp duty will be paid, you know, who will it have to be, who will collect the stamp duty, and so on. So Indian Stamp Act amendment has brought a new dimension to securities transactions. Now firstly, let's see it again. Dispensation of exemption to the transfer of securities. Dispensation matlab kya, jo benefit tha नो स्टैम्प ड्यूटी का, वो डिस्पेंस हो चुका है. डिस्पेंस मीन वॉट, गिविन अवे, ना एंड हो चुका है. सो वी कैन से डिस्पेंशन मीन वॉट, एंड टू द एग्जेम्पशन टू द ट्रांसफर ऑफ सिक्योरिटीज. तो यहां पे देखते हैं, ट्रांसफर ऑफ सिक्योरिटीज इन फिजिकल फॉर्म वर सब्जेक्ट टू द पेमेंट ऑफ स्टैम्प ड्यूटी.
and transfer of securities and dematerialized firm was exempted. Previously, this exemption has been done away with. Even mutual funds trading करोगे तुम, वो भी अपना exempt रहेगा. So we can see again stamp duty on transfer of shares, the biggest amendment seeks to end the biggest benefit available on dematerialization of security. So ultimate conclusion is stamp duty is now payable on transfer of securities with consideration in dematerialized form. So you can mark this as important and this is what the amendment is. कि भाई हम लोग stamp duty लेंगे. अब ये क्यों किया होगा तुम्हें? क्या लग रहा है? Why the government levied stamp duty on transfer of online shares? Very simple. To increase revenue. Revenue का नया source बना दिया है government ने और बहुत अच्छी बात है. The government को source मिलेगा. No doubt traders will not be happy. अब आता है कि liability किसकी है? अगर stamp duty section 29 has also been amended, which sets out the responsibility of the party who will be liable to bear the stamp duty. So nature of transaction, और यहाँ पे देखेंगे who is liable to pay stamp duty. So section 29 has been amended to say and precisely say who is liable to pay stamp duty. Before the amendment, the stamp duty का liability was shared. Buyer भी भरेगा, buyer की भी liability है और seller की भी liability है भरने के लिए. अब क्या है, किसी एक ही ऊपर pressure डाल दिया है तो वो बंदा ensure करेगा कि stamp duty pay हो. If the sale is through stock exchange, then the buyer. अब stock exchange के through भी transactions होते हैं secondary markets के अंदर, where sometimes even brokers have their account and brokers also trade. तो ये सब अपना होगा थ्रू द स्टॉक एक्सचेंज. सो मेनी टाइम्स देर इज, आई डोंट थिंक यू माइट हैव एन आइडिया इफ यू अनलेस यू नो रीड मोर. सो व्हेन बायबैक्स कैन बी डन थ्रू स्टॉक एक्सचेंज, देन देर इज ऑफर फॉर सेल दैट कैन बी डन थ्रू द स्टॉक एक्सचेंज मैकेनिज्म. नाउ दीज ऑल माइट बी एलियन, बट वंस यू नो योर कंपनी लॉ मच बेटर यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड योर सिक्योरिटीज मार्केट. So there are transactions which happen through the stock exchange. Brokers have their account. Brokers also have their trading account. So that is maintained by the stock exchange and the liabilities of the buyer. The second is your transfer of shares through depository. Then the seller is liable. अब depository क्या हो गया? जिसके भी DMAT shares है, you and me, हम लोग जब कर रहे हैं तो seller responsible है. To ensure that the stamp duty is paid in case of depository. The third, when any company is issuing shares, issue of securities ho raha hai. So let's say a company is making their issue, so who will be liable? Very simple, this is, it's your issuer will be held liable. The fourth one, in case of any other instrument, then the person making the instrument will be held liable to pay stamp duty. So if you see very clearly, the onus or the liability has or the responsibility has been fixed. Next, coming to the changes in the rate. अब जो rates थे वो हमेशा schedule 1 of the act में दिए जाते हैं. अब rates को standardize किया गया है. Standardize किया गया है मतलब क्या? पहले हर स्टेट्स में अलग अलग रेट चलते थे. द स्टैम्प ड्यूटी वेरीड फ्रॉम स्टेट टू स्टेट. तो कोई ये स्टेट ले रहा था, कोई वो स्टेट ले रहा था. तो लोग क्या कर रहे थे, डॉक्यूमेंट्स ऐसा बनाते थे कि वो लोग इस लूपहोल को फायदा उठा सके. मतलब जिधर ज्यूरिसडिक्शन कम है, स्टैम्प ड्यूटी जिधर कम है, मैं उधर का ही अग्रीमेंट दिखाता था और अग्रीमेंट वहां का ही ट्राई करता था क्योंकि मेरे को कम स्टैम्प ड्यूटी लग जाएगी. सो ड्यू टू दिस इम्बैलेंस पीपल यूज टू अब्यूज एंड मिस यूज इट. तो गवर्नमेंट ने ये बंद कर दिया और स्टैंडर्ड रेट्स लगा दिए. अब तुम कोई भी स्टेट में जाओ यही स्टैम्प ड्यूटी होगी. कितनी है थोड़े बहुत देखते हैं हम लोग. इशू ऑफ डिबेंचर्स, तो कितनी स्टैम्प ड्यूटी लगती है इशू ऑफ डिबेंचर्स का? 0.05. ओके, वील सी द इम्पॉर्टेंट वन. एनी अदर इशू ऑफ सिक्योरिटी लाइक लेट्स से शेयर्स, क्या कितना है अगर शेयर्स इशू हो रहे तो? 0.05 अगेन. एंड अगर शेयर्स इशू कर दिया और बाद में उसकी ट्रेडिंग हो रही है, ट्रांसफर हो रहे हैं सिक्योरिटीज,
देन इट इज 0.015। अब तुम नोटिस करोगे ये थोड़ा अपने वो लोग ने बढ़ा दिया है इफ यू नो द प्रीवियस रेट्स, क्लियर है ना। सो दिस दे हैव ऑल्सो मेंशनड फॉर डेरिवेटिव्स, वन ऑफ माई फेवरेट्स विच आई लव ट्रेडिंग इन डेरिवेटिव कॉल्स, पुट्स, फ्यूचर्स, कमोडिटीज एक्सेट्रा, वो सब की भी रेट्स ये लोग ने दे दिए है। अब तुमको ये सब क्या है अभी नहीं पता चलेगा, डेरिवेटिव्स सिक्योरिटीज मार्केट्स में और थोड़ा और इसके ऊपर अंडरस्टैंडिंग करनी पड़ेगी। बट एक अच्छी बात क्या है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, गवर्नमेंट बॉन्ड्स, गवर्नमेंट भी इशू करती है सिक्योरिटीज, उसके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी जीरो। कॉमन सेंस है, गवर्नमेंट स्टैम्प ड्यूटी गोज टू द गवर्नमेंट, तो गवर्नमेंट थोड़ी खुद को देगा। देन कम्स स्टैम्प ड्यूटी ऑन डिपॉजिटरी बेस्ड ट्रांजैक्शंस। नाउ एक सेक्शन 8A भी इंट्रोड्यूस किया, 9A, 9B, ये सब भी सेक्शन 8 और 9 के अंदर भी अमेंडमेंट्स आए। देखते हैं, मोर ऑल आर रिलेटेड टू शेयर मार्केट। सेक्शन 8A ऑफ द इंडियन स्टैम्प एक्ट रिक्वायर्स एन इशूअर ऑफ सिक्योरिटीज टू पे द स्टैम्प ड्यूटी इन रिलेशन टू सच सिक्योरिटीज ऑन द टोटल अमाउंट ऑफ सिक्योरिटीज इशूड बाय इट। तो लाइबिलिटी किसकी है, जब शेयर इशू करेंगे किसकी लाइबिलिटी है, इशूअर की। अब इशूअर को भरना है, अब मैं तो डीमैट शेयर्स है, ये ऑनलाइन शेयर्स है और मैं ऑनलाइन ही शेयर्स क्रेडिट करने वाला हूँ सबके अकाउंट में, तो कोई पेपर वर्क तो होने ही नहीं वाला है। तो वो बोल रहे और कोई डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं, आप बस भर देना, एंड सच सिक्योरिटीज नीड नॉट बी स्टैम्प। तो कोई इंस्ट्रूमेंट्स होते ही नहीं है, डॉक्यूमेंट्स होते ही नहीं है, तो बोल रहे वो सब चलेगा नहीं भी होगा, आप इशूअर हो, आपने इशू की है सिक्योरिटीज, आप भर देना। दिस इज योर सेक्शन 8 है, जस्ट लाइक वॉट वी हैव स्पोकन बिफोर ऑल्सो। अब अलग अलग अथॉरिटीज, जैसे देखा हम लोग ने, कभी कभार स्टॉक एक्सचेंज कलेक्ट करता है, इन सर्टन केसेस क्लियरिंग कॉर्पोरेशन करता है, कभी कभार डिपॉजिटरी। तो ये तीन अथॉरिटीज है, ओके, योर फर्स्ट वन इज योर स्टॉक एक्सचेंज, सेकेंड इज योर क्लियरिंग कॉर्पोरेशन एंड थर्ड इज योर डिपॉजिटरी। ये तीन कलेक्टिंग एजेंट्स है, दे कलेक्ट द स्टैम्प ड्यूटी, ओके, देन आई विल कॉल देम एज वर्ड है, ये तुम भी लिख सकते हो, दीज ऑल जो कलेक्ट कर रहे हैं उनको हम लोग बोल सकते हैं एज कलेक्टिंग एजेंट्स। ये लोग स्टैम्प ड्यूटी कलेक्ट करेंगे। सोचो मैंने ट्रेड किया तो मेरी ड्यूटी है, तो मैं मेरे अकाउंट से ही कट जाएगा स्टैम्प ड्यूटी, तो स्टैम्प ड्यूटी चला गया ऑनलाइन ट्रेडिंग में। अब कलेक्ट किसने किया, सोचो डिपॉजिटरी ने कलेक्ट किया, कोई केसेस में स्टॉक एक्सचेंज ने कलेक्ट किया या क्लियरिंग कॉर्पोरेशन ने कलेक्ट किया। एक बार ये लोग ने कलेक्ट किया तो ये लोग रख सकते क्या अपने पैसे, जो भी स्टैम्प ड्यूटी है किसकी जिम्मे, किसको दे देना है हम लोग को, गवर्नमेंट, मोर स्पेसिफिकली स्टेट गवर्नमेंट को दे देना है। तो ये एजेंट्स जो हैं, कलेक्टिंग एजेंट्स दे कलेक्ट द स्टैम्प ड्यूटी एंड देन डिपॉजिटेड टू द स्टेट गवर्नमेंट। तुमको लग रहा है ये पूरा अगर 100 रुपया कलेक्ट किया तो पूरा 100 रुपये दे देंगे स्टेट गवर्नमेंट को, कि स्टेट गवर्नमेंट को बोलेंगे हमने आपके लिए काम किया, हम लोग आपके पास से प्रोसेसिंग चार्जेस लेंगे, फैसिलिटेशन चार्जेस लेंगे या एजेंट बनने के चार्जेस लेंगे, तो कितना डिडक्ट कर सकते हैं, एजेंसी चार्जेस डिडक्ट 0.2% टूवर्ड्स फैसिलिटेशन चार्जेस। बाकी का पैसा उनको स्टेट गवर्नमेंट को डिटेल्स भी देने पड़ेंगे, उनको डिपॉजिट करके देना पड़ेगा और एक रिटर्न, कंसोलिडेटेड रिटर्न बनाना पड़ेगा इन द फाइनेंशियल ईयर टू द स्टेट गवर्नमेंट। सो दिस इज द एक्चुअल प्रोसेस वेयर द एजेंट्स कलेक्ट, डिडक्ट देयर शेयर, डिपॉजिट टू द स्टेट गवर्नमेंट एंड देन प्रिपेयर देयर रिपोर्ट्स। नाउ दे हैव आल्सो गिवन इन हाउ मेनी डेज दे नीड टू मेक एंड वेयर एग्जैक्टली टू डिपॉजिट, देन दे फाइल अ मंथली रिटर्न, दे हैव गिवन अ टाइम। नाउ so here they've given 0. after deducting 0.2% charges and fees, so just the flow chart explains everything. So ultimately what is the conclusion, by with the government standardizing the stamp duty rates, levying duty on securities market, let's see what are, and providing a proper structure, who will collect, who is responsible, puri iski facilitation bana diya, kitne din mein aapko state government ko de dena hai collecting agent ko। सो कंक्लूजन देखते हैं,
With the amendment in the Stamp Act, the central government aims to bring the sale and transfer of securities through electronic mode within the ambit of stamp duty. तो गवर्नमेंट चाहता है कि ट्रांसफर ऑफ शेयर थ्रू इलेक्ट्रॉनिक मोड भी उनके एम्बिट में आ जाए एंड क्रिएट अ एडिशनल सोर्स ऑफ रेवेन्यू. ऑल्सो दे हैव पुट रेस्ट टू वेरियस एम्बिग्विटीज जिसके अंदर देर वॉज रेवेन्यू लीकेजेस. तो अभी वो रेवेन्यू लीकेज नहीं होगा, गवर्नमेंट को लॉसेज नहीं होगी, वो सब प्लग कर दिया है बाय दिस अमेंडमेंट. सो इफ यू समराइज, the summarization of the salient features are who collects. तो ये तुम्हारा amendment sheet में ICICI ने ये दिया था directly. तो I have explained it. So तुमको अभी ये इनके amendments क्या है वो समझ में आएगा. Stamp duty will be collected by the collecting agent. So we had seen responsibility कौन है, agents collect करके फिर state government को देंगे. No stamp duty to be collected on secondary documents. अब समझ से क्या है, ये सेक्शन 4 का एक अमेंडमेंट है. सेक्शन 4 सब सेक्शन 3 ऐड किया गवर्नमेंट ने. और क्या बोल रहे हैं वो लोग कि कभी कभार डॉक्यूमेंट्स होते हैं शेयर मार्केट के, लेट्स से देयर इज अ शेयर ट्रांसफर डीड, ठीक है, तो तुम उसके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी भरोगे. अब इसके साथ में बहुत दूसरे सप्लीमेंट्री डॉक्यूमेंट्स होते हैं, लेट्स से MOA, कोई दूसरा तुमने रेजोल्यूशन दिया या कोई कंसेंट फॉर्म, लेट्स से किसी का कंसेंट लेना था तुमको, तुमको पावर ऑफ अटॉर्नी था, तो ये सब क्या हो गया उसके सेकेंडरी डॉक्यूमेंट्स देने पड़ते हैं. तो ये सब के अंदर वो क्या बोल रहे हैं कि इसके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी देने की जरूरत नहीं है. जो नॉर्मल रूटीन ट्रांजेक्शन है, ओके, जिसके लिए ऐसे स्पेसिफाइड नहीं है, तो उसके लिए तुमको स्टैम्प ड्यूटी नहीं देना है. तो नो स्टैम्प ड्यूटी ऑन एनी सेकेंडरी डॉक्यूमेंट. सो दिस विल बी द प्राइमरी डॉक्यूमेंट एंड दिस दीज अदर्स डॉक्यूमेंट जो एंसिलरी साइड में सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स है वो सब सेकेंडरी डॉक्यूमेंट्स, इसके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी नहीं है. अब पहले जो था वो बर्डन ऑफ स्टैम्प ड्यूटी था किसी एक पार्टी के ऊपर ही बिल बना, दोनों पार्टी के ऊपर रखते थे, अब प्रेशर करके किसी एक के ऊपर ही कर दिया. तो ऑल द मोर We can catch a person and tell them that you have to pay the duty. This is the new one. Next is collecting agents बना दिए. तो हम लोग ने देखे थे 3 collecting agents: stock exchange, clearing corporation and depository. Who collects the stamp duty? यही लोग collect करेंगे. So secondary transactions के लिए stock exchange, depository भी collect करते हैं for off market transactions. अगर कोई transactions हो रहे हैं between the promoter is making a sale to certain person, so the documents banenge wo sab pe ye sab collecting agents collect kar lenge. So the central government has also notified the clearing corporation to collect the money even in case of derivative transaction. देन कलेक्टिंग एजेंट जो है, एक बार कलेक्ट किया तो वो 2-3 साल बाद पैसे दे सकते सेंट्रल गवर्नमेंट को? आंसर इज नो. तो देन कलेक्टिंग एजेंट शैल विद इन 3 weeks ऑफ द एंड ऑफ द मंथ ट्रांसफर द स्टैम्प ड्यूटी. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, 3 weeks के अंदर वो स्टेट गवर्नमेंट को दे देना पड़ेगा. अब वो लोग स्टेट गवर्नमेंट को ट्रांसफर भी करेंगे तो वो लोग 0.25 अपना प्रोसेसिंग चार्जेस कर देंगे. और ओवरऑल देखने जाएंगे तो रेट्स रिड्यूस हुए हैं बिकॉज हर स्टेट्स में कोई कोई स्टेट्स को फायदा होगा, कोई कोई स्टेट्स को नुकसान होगा, बिकॉज कोई कोई स्टेट ज़्यादा चार्ज कर रहे थे और कोई कोई स्टेट्स कम चार्ज कर रहे थे. अब क्या हो गया, स्टैंडर्डाइज कर दिया है. तो मे बी सम स्टेट्स को रेवेन्यू लॉस होगा, सम स्टेट्स को रेवेन्यू राइज होगा. अब दोनों ही केसेज में इक्विटी हो या डेरिवेटिव हो तुमको स्टैम्प ड्यूटी भरना है. अब नो स्टैम्प ड्यूटी वेन इट इज रिलेटेड टू सर्टेन एग्जेम्पशन दिए हुए, स्पेशल इकोनॉमिक जोन, इंटरनेशनल फाइनेंशियल सेंटर्स, ये सब के लिए स्टैम्प ड्यूटी नहीं लगता. टैक्स आर्बिट्रेज इज नॉट पॉसिबल. टैक्स आर्बिट्रेज मतलब क्या, टेरिटरीज में अलग अलग स्टैम्प ड्यूटी होती थी तो लोग अग्रीमेंट्स भी वैसा बनाते थे वे दे कुड इवेड द स्टैम्प ड्यूटी. एंड ऑल म्यूचुअल फंड ट्रांजेक्शन विल ऑल्सो बी लाइबल टू द टैक्स अंडर द न्यू रेजिम. सो दीज आर द अमेंडमेंट्स विच वर देयर. अब स्टैम्प ड्यूटी जो रहता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में भी पावर है, यूनियन लिस्ट के अंदर दिया हुआ है, एंड
स्टेट गवर्नमेंट के पास में भी पावर है इन द स्टेट लिस्ट अंडर एंट्री नंबर 63 टू कलेक्ट स्टैम्प ड्यूटी. सो इफ यू गो टू सी रेट्स ऑफ स्टैम्प ड्यूटी ऑन ट्रांसफर ऑफ शेयर्स डिबेंचर्स एक्सेट्रा इज द सेंट्रल गवर्नमेंट हैज अ राइट टू कलेक्ट एंड द स्टेट गवर्नमेंट में अदर देन दो स्पेसिफाइड अंडर द यूनियन लिस्ट दे कैन डू. तो ये क्या था, सिर्फ ट्रांसफर का है. तो इश्यू ऑफ शेयर्स कैन बी कलेक्टेड बाय द स्टेट गवर्नमेंट. बट दोनों ही केसेज में ड्यूटी किसकी है टू कलेक्ट द स्टैम्प ड्यूटी, इट इज ऑफ द स्टेट गवर्नमेंट. तो स्टेट गवर्नमेंट कलेक्ट करती है, अगर उनका रहेगा तो खुद के पास रखेंगे, अगर उनको सेंट्रल गवर्नमेंट को है तो सेंट्रल गवर्नमेंट को फिर बाद में ट्रांसफर कर देंगे वो लोग. नाउ वी दिस वॉज द अमेंडमेंट्स. नाउ वी आर गोइंग इन टू द एक्ट कि चार्जिंग सेक्शन कौन सा है एंड द वेरियस अदर प्रोविजन ऑल्सो. सो फर्स्ट द एक्ट का नाम क्या है, इट इज योर इंडियन स्टैम्प एक्ट 1899. अब चार्जिंग सेक्शन होता है, कोई भी फिस्कल लेजिस्लेशन होगा उसका एक चार्जिंग सेक्शन होगा, मतलब उसके अंदर लिखा होगा कि स्टैम्प ड्यूटी भरनी होगी. तो इन योर इंडियन स्टैम्प एक्ट सेक्शन 3 इज द चार्जिंग सेक्शन, यू कैन मार्क इट एज इंपॉर्टेंट. उसने क्या बोला है कि शेड्यूल 1 के अंदर जो भी ट्रांजैक्शंस मेंशन किए हैं और उसके सामने रीड दिए है वो सब पे स्टैम्प ड्यूटी लगेगी. इट प्रोवाइड्स दैट सब्जेक्ट टू द प्रोविजन ऑफ द एक्ट एंड एग्जेम्पशंस कंटेन्ड देयरिन स्टैम्प ड्यूटी विल बी लेवीड ऑन दोज स्पेसिफाइड दोज ट्रांजैक्शन मेंशन अंडर शेड्यूल 1. नाउ यू थिंक ऑल ट्रांजैक्शंस पे स्टैम्प ड्यूटी होगी. नाउ देयर आर सम एग्जेम्पशंस ऑल्सो कि अगर ये लोग ट्रांजैक्शन कर रहे होंगे तो इसके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी नहीं लगेगा. सो एनी अग्रीमेंट एग्जीक्यूटेड बाय और ऑन बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट. अब तुम सोचो कि गवर्नमेंट एक पार्लियामेंट बिल्डिंग बना रही है, पार्लियामेंट बिल्डिंग, तो वो लोग ने लैंड बाय किया होगा, दे मस्ट हैव बॉट लैंड. ना तुमको लग रहा है गवर्नमेंट को हम लोग बोलेंगे आप पे करो स्टैम्प ड्यूटी, नॉर्मली तुम बाय करते हो तो स्टैम्प ड्यूटी लगती, बट गवर्नमेंट थोड़ी खुद को पे करेगी. सो एनी इंस्ट्रूमेंट एग्जीक्यूटेड बाय और ऑन बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट इज एग्जेम्प्ट फ्रॉम स्टैम्प ड्यूटी एंड नो स्टैम्प ड्यूटी विल बी चार्जेबल. द सेकेंड, अगर कुछ मर्चेंट शिपिंग एक्ट के अंदर है, ना अगेन मर्चेंट शिपिंग एक्ट्स आर बेसिकली गवर्नमेंट की ही बोट्स होती है, नेवी की शिप्स होती है जो डॉक्स पे होते हैं, वो सब भी जब गवर्नमेंट परचेज कर रहा है तो उसके ऊपर भी ships परचेज कर रहे हैं, vessel परचेज कर रहे हैं, कोई प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हैं पोर्ट्स के रिलेटेड, उस पर भी कोई स्टैम्प ड्यूटी नहीं है. एंड थर्ड, स्पेशल SEZ, स्पेशल इकोनॉमिक जोन, ना SEZ पे भी नो स्टैम्प ड्यूटी. नाउ दीज आर सर्टेन एरियाज वेयर गवर्नमेंट वॉन्ट्स टू डेवलप इट, तो गवर्नमेंट बोल रहे हैं आप लोग इधर आइए, इसके अंदर स्टैम्प ड्यूटी माफ है, तो लोग आएंगे, जमीन खरीदेंगे, डेवलप करने की कोशिश करेंगे एक्सेट्रा. तो इसके ऊपर अलग से चैप्टर भी है, वो लेटर ऑन यू अंडरस्टैंड व्हाट आर SEZ. सो इट इज समथिंग, दीज SEZs आर एरियाज विद गवर्नमेंट वॉन्ट टू डेवलप, सो दे एग्जेम्प्ट द स्टैम्प ड्यूटी. नाउ एक ऐसा क्वेश्चन है, लिस्ट अ फ्यू इंस्ट्रूमेंट्स विच आर चार्जेबल टू स्टैम्प ड्यूटी अंडर द इंडियन स्टैम्प एक्ट. तो अभी एक तो तुम बोल सकते हो तुम्हारा शेयर मार्केट, ट्रांसफर ऑफ शेयर, अभी जैसे देखा शेयर ट्रांसफर डीड, मॉर्गेज डीड, सेल डीड, तुम्हारा पार्टनरशिप डीड, लीज अग्रीमेंट, पार्टीशन, पावर ऑफ अटॉर्नी, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन एक्सेट्रा, ये बहुत सारे ट्रांजेक्शन है, MOA, योर मर्जर्स एंड अमालगमेशन के डॉक्यूमेंट, सबके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी लगता है. So now that we are done with section 3, we are going to the next one, which is a section 4. Now section 4 is several instruments contained in a single transaction. Now several instruments in a single transaction. So let's say there is a single transaction for, let's say, sale of house. अब इसके लिए ये एक सिंगल ट्रांजैक्शन है, बट देर आर सेवरल इंस्ट्रूमेंट, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स बने हैं इसके लिए. तो दो टाइप के डॉक्यूमेंट्स बने हैं, एक है उसका लेट्स से सेल डीड बना होगा, मेन डॉक्यूमेंट वो होगा सेल डीड,
और बेचने के लिए काफी लोग के एनओसी चाहिए रहेंगे, तो ऐसे जो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी बना है। अब एक ही ट्रांजैक्शन करने के लिए मेरे को कंसेंट लेना पड़ा मेरे भाई का, मेरी बहन का, तो वह एनओसी लिया मैंने, तो हो गए एक से ज्यादा इंस्ट्रूमेंट, सेवरल इंस्ट्रूमेंट फॉर वन ट्रांजैक्शन। तो बोले स्टैम्प ड्यूटी कितनी लगेगी, तो एकदम सिंपल सा है, इसके ऊपर नॉर्मल स्टैम्प ड्यूटी लगेगी और इसके ऊपर रुपीज, ये जो सप्लीमेंट्री सेकेंडरी एंसिलरी डॉक्यूमेंट सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है, इसके ऊपर सिर्फ एक रुपए की स्टैम्प ड्यूटी लगेगी। ओके, दिस इज गिवन इन योर सेक्शन 4। ओनली द प्रिंसिपल इंस्ट्रूमेंट विल बी चार्जेबल टू द ड्यूटी एज स्पेसिफाइड फॉर कन्वेयंस मॉर्गेज एंड सेटलमेंट एंड ईच ऑफ द अदर इंस्ट्रूमेंट शैल बी चार्जेबल विद द ड्यूटी ऑफ रुपीज 1। तो एक रुपए की ड्यूटी ये सब सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स के ऊपर जाएंगे। तो इसका एग्जाम्पल मैंने दिया है कि एनओसी के लिए तो वो 1 रुपए का रहेगा, बट अ लीज एग्जीक्यूटेड एंड रजिस्टर्ड, अ सेकेंड डॉक्यूमेंट इज एग्जीक्यूटेड ऑल्टरिंग द टर्म्स ऑफ द फर्स्ट डॉक्यूमेंट, द सेकेंड डॉक्यूमेंट हैज टू बी स्टैम्प्ड एज लीज, सेक्शन 4 डज नॉट अप्लाई। अगर मैं कोई अमेंडमेंट ला रहा हूँ लीज के रिलेटेड, मैं ऑल्टर कर रहा हूँ टर्म्स, तो वापस स्टैम्प ड्यूटी भरनी पड़ेगी। तो सोचो कि एक लीज अग्रीमेंट है, लीज डीड है, अब इसके लिए दो डॉक्यूमेंट बने हैं कि लीज डीड और बाद में हम लोग ने कुछ ऑल्टर किया होगा, तो एक उसका सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट होता है ऑल्ट्रेशन डीड मॉडिफिकेशन डीड, ये बनाया। तो अब बोल रहे इसके ऊपर आपको प्रॉपर ड्यूटी भरना है, इसके ऊपर एक रुपए वाला नहीं होगा, एक नया ट्रांजैक्शन जैसा ही हो रहा है। अब ये आता है शेयर मार्केट के रिलेटेड ऑन सेकेंडरी डॉक्यूमेंट्स इफेक्टिव फ्रॉम 1 अप्रैल 2020। तो एक नया सेक्शन इंट्रोड्यूस हुआ है, सेक्शन 4 सब सेक्शन 3, रेड दैट इट इज टू बी कलेक्टेड बाय द कलेक्टिंग एजेंट्स एज स्पेसिफाइड अंडर सेक्शन 9A, दैट नो स्टैम्प ड्यूटी विल बी लेवीड ऑन एनी अदर इंस्ट्रूमेंट और ट्रांजेक्शन। समझा दो, सभी डीम्ड होगा प्रिंसिपल के लिए। सो इफ देर इज अ ट्रांजेक्शन फॉर ट्रांसफर ऑफ शेयर्स, ट्रांसफर ऑफ शेयर्स, तो एक ट्रांसफर डीड बनेगा और एक हो सकते अदर डॉक्यूमेंट्स सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स। तो वो क्या बोल रहे हैं कि आपको इसके ऊपर 1 रुपए का भी डालने की जरूरत नहीं है, हम लोग सब इसको एक ही प्रिंसिपल डॉक्यूमेंट मान के ही चलेंगे, वही एग्जेम्पशन दिया है। सो एग्जेम्पशन ऑन सेकेंडरी इंस्ट्रूमेंट, 1 रुपया ही माफ किया है ना बस। नेक्स्ट, इंस्ट्रूमेंट्स रिलेटिंग टू सेवरल डिस्टिंक्ट मैटर। अब अपना सेक्शन 3 हो गया चार्जिंग सेक्शन, सेक्शन 4 हो गया। सेक्शन 4 में क्या है, एक ट्रांजैक्शन के लिए जब बहुत से ज्यादा डॉक्यूमेंट चाहिए। द नेक्स्ट वन इज योर सेक्शन 5, विच इज योर इंस्ट्रूमेंट्स रिलेटिंग टू सेवरल डिस्टिंक्ट मैटर। अब ये लॉजिक देखते हैं कि एक डॉक्यूमेंट, अभी इसमें उल्टा हो रहा है, देयर इज वन डॉक्यूमेंट वन इंस्ट्रूमेंट, ऐसे इंस्ट्रूमेंट आई मीन अ डॉक्यूमेंट इन सिंपल वर्ड्स। नाउ वन इंस्ट्रूमेंट में मैंने प्रॉपर्टी क्या किया, सेल भी किया और मैंने वही चीज रेंट पे भी चढ़ा दिया, रेंट पे भी डाल दिया। सो नाउ कैन आई से देयर आर डिस्टिंक्ट मैटर, ये एक डिस्टिंक्ट मैटर है और ये एक डिस्टिंक्ट मैटर है, यस। सो देन क्या मैं बोल सकता एक ही इंस्ट्रूमेंट है तो एक ही ड्यूटी भरूंगा, तो बोलेंगे नहीं नहीं नहीं, आप एक इंस्ट्रूमेंट है बट ट्रांजैक्शंस कितने हैं, 2, सो आपको ड्यूटी कितने पे कितने की भरनी पड़ेगी, ऑन द एग्रीगेट अमाउंट पे भरना पड़ेगा विच ईच वन वुड हैव बीन चार्जेबल अंडर द एक्ट। तो एग्रीगेट अमाउंट विथ विच ईच सेपरेट इंस्ट्रूमेंट वुड बी चार्जेबल अंडर द ड्यूटी। तो फॉर एग्जाम्पल अगर ये करते हैं हम लोग सेल, तो सेल के ऊपर अगर 5 लाख आता और अगर रेंट अग्रीमेंट अलग से करता मैं, तो उसके ऊपर 1 लाख रुपये आता, तो मेरी लाइबिलिटी कितनी हो जाएगी भरने के लिए, ₹6 लाख। तो क्या हो रहा है, एग्रीगेट हो जाता है, एडिशनल हो जाता है। दीज आर कॉल्ड एज मल्टीफेरियस इंस्ट्रूमेंट्स।
मल्टीफेरियस इंस्ट्रूमेंट्स क्या होता है, बहुत सारे ट्रांजैक्शंस उसके अंदर होते हैं, तो इलास्ट्रेशन भी दिया हुआ है. देन कमिंग टू इंस्ट्रूमेंट्स कमिंग विद इन द सेवरल डिस्क्रिप्शंस इन शेड्यूल वन. अब सेक्शन फाइव भी हो गया. सेक्शन फाइव क्या बोल रहा था कि एक डॉक्यूमेंट बहुत सारे ट्रांजैक्शंस. अब सेक्शन सिक्स आता है. सेक्शन सिक्स में क्या है, जब हम लोग शेड्यूल वन में गए तो शेड्यूल वन में क्या होता है, द रेट्स ऑफ स्टैम्प ड्यूटी आर गिवन. रेट्स ऑफ स्टैम्प ड्यूटी आर गिवन, ठीक है. अब इसके अंदर मेरे को समझ में नहीं आ रहा है कि ये जो डॉक्यूमेंट बना है, ठीक है, ये डॉक्यूमेंट आई एम कंफ्यूज के कौन से हेड में जाएगा, वेदर इट गोज इन फर्स्ट कैटेगरी और सेकेंड कैटेगरी. कंफ्यूजन हो रहा है विथ रिलेटिंग टू इंटरप्रिटेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स. सो इंटरप्रिटेशन ऑफ डॉक्यूमेंट की बात आ गई है कि समझ में नहीं आ रहा है कि ये वाला पार्ट है कि ये वाला पार्ट है. सो मतलब क्या, मेरे को समझ में नहीं आ रहा है ये एक एमओयू है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है या कॉन्ट्रैक्ट है. मैं समझ में नहीं आ रहा है क्या करूँ. कभी कभार वर्डिंग्स इस डॉक्यूमेंट के ज्यादा क्लियर नहीं है, या फिर मेरे को समझ में नहीं आ रहा है प्रॉमिसरी नोट है या एक किस्म का बॉन्ड है. कंफ्यूजन हो रहा है. तो जब भी ऐसे कंफ्यूजिंग डॉक्यूमेंट बन गए जिसमें हम लोग इट इज फॉलिंग अंडर मोर देन वन हेड, सो और इसके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी आ रही है 1,00,000 रुपए इंटरप्रेट करेंगे हम लोग, और इसके ऊपर हम लोग देखेंगे सेकंड के अंदर 2,00,000 रुपए स्टैम्प ड्यूटी आ रही है. तुमको क्या लग रहा है गवर्नमेंट कौन सा वाला इंटरप्रिटेशन मानेगा? लेट्स से गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट को एक डॉक्यूमेंट को इंटरप्रेट करे तो 1,00,000 रुपए की ड्यूटी आ रही है, दूसरे में 2,00,000 रुपए की ड्यूटी आ रही है. तो ऑब्वियसली गवर्नमेंट है, सो दे हैव सेड चूज द हायर ऑफ द अबव. तो ये हायर ट्रांजैक्शन देंगे. सो देयर मे बी केसेस वेयर एन इंस्ट्रूमेंट मे कम अंडर सेवरल डिस्क्रिप्शंस इन शेड्यूल वन. So, the section 6 provides that the instrument shall, whether duties chargeable are different and shall be chargeable only with the highest of such duties. Okay? So, section 6 only applies when the instrument contains only one matter but falls within two or more items in the schedule. नेक्स्ट, पर्सन लाइबल टू पे ड्यूटी. एक सेक्शन 29 हम लोग ने देखा था, सेक्शन 29 अमेंड हुआ था विथ रिस्पेक्ट टू लाइबिलिटी ऑफ स्टैम्प ड्यूटी ऑन सिक्योरिटीज, तो वो ऊपर हम लोग ने डिस्कस किया था. अब दूसरे ट्रांजैक्शंस के लिए बॉन्ड हो गया, बिल ऑफ एक्सचेंज हो गया, रिलीज डीड हो गया, उसके लिए द पर्सन मेकिंग इट. इन केस ऑफ पॉलिसी ऑफ इंश्योरेंस अदर देन फायर इंश्योरेंस बाय द पर्सन टेकिंग द इंश्योरेंस. तो अगर मैं लाइफ मैं मेरा हेल्थ इंश्योरेंस निकाल रहा हूँ तो मेरी जिम्मेदारी है बिकॉज द पर्सन टेकिंग द इंश्योरेंस. इन केस ऑफ पॉलिसी ऑफ फायर इंश्योरेंस द पर्सन इशूइंग द पॉलिसी. तो फायर इंश्योरेंस है तो जो कंपनी है इंश्योरेंस कंपनी उसकी लायबिलिटी है. इन केस ऑफ सर्टिफिकेट ऑफ सेल बाय द परचेजर. इन केस ऑफ पार्टीशन इन द प्रपोर्शनेट बेसिस इन विच द प्रॉपर्टी वॉज डिस्ट्रीब्यूटेड. दिस इज योर सेक्शन 29. अब हम लोग देख रहे हैं मेथड्स ऑफ स्टैम्पिंग जो सेक्शन 10 में दिया हुआ है. टू टाइप्स, अडेसिव एंड इम्प्रेस्ड. अडेसिव स्टैम्पिंग हम लोग ने देखा था ऊपर, वो ऐसे स्टैम्प्स होते हैं. ओके, लेट्स से जो बिल ऑफ एक्सचेंज पे होता है, यू हैव सीन ऑन बिल ऑफ एक्सचेंज 12th में बनाते थे, ये ऐसा डॉक्यूमेंट बना देते हैं एंड वी शुड से दैट यू नो यहाँ पे स्टैम्प ड्यूटी लगा के पे टू, वी शुड स्टिक इट पे टू मी और टू माय ऑर्डर और सम ऑफ रुपीज सो एंड सो. तो वो कौन से हो रहे थे, स्टैम्प ड्यूटी, अडेसिव स्टैम्प. दूसरा, नोटरी कभी कराने गए हो तो नोटरी में भी वो ऐसे ऐसे करके ऐसे स्टैम्प्स लगाता है. या कभी कभार मैं कोर्ट में जब अपियर करता हूँ तो एक वकालतनामा होता है. ओके, वकालतनामा पे भी तुमको ऐसे स्टैम्प ड्यूटीज लगाने पड़ते हैं वेर इट इज अ पावर ऑफ अटर्नी काइंड ऑफ अ थिंग, वेर द क्लाइंट इज ऑथराइजिंग मी टू रिप्रेजेंट हिम इन कोर्ट. तो ये सब पे कौन से स्टैम्प ड्यूटी लग, अडेसिव काइंड ऑफ स्टैम्प लगता है, वो चिपकाना रहता है. सो
दिस इज कॉल्ड एज अडेसिव स्टैम्पिंग। अब अडेसिव स्टैम्पिंग को वो लोग बोलते हैं कि इसको ना ऐसा कैंसिल करना चाहिए, क्रॉस करना चाहिए बाय टू जगल्ड लाइंस। इसका एक ही मकसद है, टू प्रिवेंट इट फ्रॉम बीइंग रीयूज्ड। तो ऐसे कैंसिल करते हैं तभी जाके वैलिड होगा, जस्ट थिंग टू बी डन टू प्रिवेंट इट फ्रॉम मिसयूज। सेक्शन 11 डील्स विद यूज ऑफ अडेसिव स्टैम्प। द फॉलोइंग इंस्ट्रूमेंट्स मे बी स्टैम्प विद अडेसिव स्टैम्प। फर्स्ट इफ यू गो टू सी योर इंस्ट्रूमेंट चार्जेबल विद ड्यूटी नॉट एक्सीडिंग 10 पैसा। अगर कहीं पर भी 10 पैसे से कम की ड्यूटी है तो वो चिपका के वो हो जाएगा। बिल ऑफ एक्सचेंज, एंट्री एज एडवोकेट, नोटोरियल एक्ट, नोटरीज एंड ट्रांसफर ऑफ शेयर्स, वेरी इंपॉर्टेंट, ट्रांसफर ऑफ शेयर्स करते तभी भी ये लगता है। एंड द यूज ऑफ द वर्ड मे बी स्टैम्प रियली डिनोट्स शैल बी स्टैम्प। सो यहाँ पे देखोगे लिखा है कि द फॉलोइंग इंस्ट्रूमेंट्स मे बी स्टैम्प अंडर द एक्ट, बट यहाँ पे मे शुड बी रेड एज शैल, मतलब ये सब पे तुम्हें भरना ही है ड्यूटी। नेक्स्ट कमिंग कैंसिलेशन ऑफ स्टैम्प्स वेयर इज गिवन इन सेक्शन 11, 12 दैट अडेसिव स्टैम्प नीड टू बी कैंसल्ड बाय पुटिंग टू जगल्ड लाइंस, सो इट इज नॉट रीयूज्ड। मेथड ऑफ स्टैम्पिंग स्टैम्प कैंसिलिंग द स्टैम्प सो दैट इट कैनॉट बी रीयूज्ड, दिस इज डन एट द टाइम ऑफ एग्जीक्यूशन और बिफोर इट। एग्जीक्यूशन मीन साइनिंग के टाइम पे ही ऐसा क्रॉस कर दो। दिस इज कॉमनली मेथड ऑफ स्टैम्पिंग इज राइटिंग अक्रॉस द फेस ऑफ द स्टैम्प। ठीक है, तो वो बता रहे कैसे कर सकते हैं। सो स्टैम्प ड्यूटी मे बी ट्रीटेड एज हैविंग बीन इफेक्टिवली कैंसल्ड बाय मियरली ड्रॉइंग लाइंस अक्रॉस इट। तो कोई भी स्टैम्प रहेगा डॉक्यूमेंट के ऊपर तो ऐसे दो लाइन बना लो, खत्म। आगे देखते हैं डिनोटिंग ड्यूटी। अब डिनोटिंग ड्यूटी क्या होता है समझते हैं। पहली बात, डिनोट वर्ड का मतलब क्या है, कैन यू टेल मी? डिनोट, डिनोट का सिंपल मीनिंग इज टू स्पेसिफाई। ओके, लेट्स टेक एन एग्जांपल। लेट्स से मिस्टर ए हैज सोल्ड हिज प्रॉपर्टी टू ब्रेटली, ब्रेटली को बेचा। अब उसने ये डॉक्यूमेंट्स दो फेजेस में एंटर किए। पहले उसने एक डॉक्यूमेंट बनाया था विच वॉज लाइक द अग्रीमेंट टू सेल, एक अग्रीमेंट बनाया था कि हाँ मैं तुमको बेचूंगा ये तारीख तक। इसने वो उसके ऊपर, और सोचो पूरा ट्रांजैक्शन जो था ये घर का, इसके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी 6 लाख भरनी थी। टोटल स्टैम्प ड्यूटी पेबल इज हाउ मच? 6 लाख। ये घर के ऊपर 6 लाख रुपए की स्टैम्प ड्यूटी बनेगी। अब बंदे ने जब फर्स्ट पार्ट में एग्जीक्यूट किया तब उसने 5 लाख रुपए भर दिए, 5 लाख रुपीज भर दिया। अब लेटर ऑन वो डील मटीरियलाइज हो गया, अग्रीमेंट टू सेल था, बाद में सब क्या जो भी था सब हो गया बातचीत, और बोले चलो ठीक है एक फाइनल अग्रीमेंट बना लेते हैं सेल डील। तो ये सेकंड पार्ट बन गया, ये पहले किया था, ये फिर बाद में किया। अब वही घर के रिलेटेड, अब इसके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी कितना भरेंगे? 6 लाख रुपए वापस भरना पड़ेगा, 1 लाख रुपए भरना पड़ेगा कि नहीं भरना पड़ेगा? नाउ व्हाट विल हैपन, ही सपोज सेल डीड बनाया उसने, तो गवर्नमेंट आके बोलिए आप 6 लाख भरो, आपने घर बेचा ना 6 लाख रुपए की स्टैम्प ड्यूटी आती है, तो वो बोलेगा कि नहीं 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 आप ये गलत समझ रहे हो, हम लोग का एक पहले अग्रीमेंट ऑलरेडी हो चुका है, तो मैं 6 लाख नहीं भरूंगा, मैंने 5 लाख रुपीज ऑलरेडी भर दिया है, मैं सिर्फ अभी एडिशनली 1 लाख ही भरूंगा। सो डोंट यू थिंक ही विल हैव टू प्रूव गेट दिस डॉक्यूमेंट? अब फ्यूचर में कभी भी रहेगा तो कोई भी दिखेगा सेल डीड में तो 1 लाख रुपए ही भरे हैं, बाकी का कैसा है? तो एवरी टाइम ही विल हैव टू प्रोड्यूस दिस प्रायर अग्रीमेंट टू प्रूव दैट दिस हैज बीन ड्यूली पेड। सोचो अगर सेल डीड वो फ्यूचर में कभी बन गया, 1 लाख रुपए भर दिए, सब मैटर खत्म हो गया, उसको फ्यूचर में यूज भी करेगा तो कोई भी बोलेगा अरे 1 लाख रुपए ही भरा है तूने, बाकी का 5 लाख का है,
तो उसको हर टाइम दूसरा लाना पड़ेगा. सो व्हाट हैपेंड, द पार्टी कैन गो टू द कलेक्टर ऑफ स्टैम्प एंड आस्क देम टू डिनोट स्पेसिफाई दैट प्रीवियसली 5 लाख पे हो चुका है. सो द कलेक्टर विल डिनोट अंडर हिज हैंड, मतलब वो स्टैम्प लगा देगा डिनोट दैट ड्यूटी इज पेड, इज ड्यूली मीन्स प्रॉपरली पेड. सो द पार्टी विल बी स्पेयर्ड फ्रॉम द इनकन्वीनियंस टू ब्रिंग द प्रायर डॉक्यूमेंट एवरी टाइम अ ट्रांजैक्शन इज बीइंग डन. सो अगर कोई वापस ट्रांजैक्शन करा तो घड़ी घड़ी वो सबूत के तौर पे नहीं लाना पड़ेगा, एक ही बार में इधर वो स्पेसिफाई कर देगा कि उसने 1-5 लाख रुपए कहीं और भरे. दिस कॉल्ड एज डिनोटिंग ड्यूटी. सो दिस सेक्शन डील्स विद डिनोटिंग ड्यूटी वेर इट स्पेयर्स द पार्टी द इनकन्वीनियंस टू हैविंग टू प्रोड्यूस द ओरिजिनल और द प्रिंसिपल प्रीवियस अग्रीमेंट इन ऑर्डर टू प्रूव दैट द सेकेंड इंस्ट्रूमेंट हैज बीन ड्यूली स्टैम्प्ड. तो ये सेकेंड इंस्ट्रूमेंट जो है ये ड्यूली स्टैम्प्ड है कि नहीं, 1 लाख रुपए ही भरे हैं तो हर टाइम मेरे को ये लाना पड़ेगा, तो स्पेसिफाई कर देंगे. अब वो कहाँ लिखा है, द इफ एप्लीकेशन इज मेड इन राइटिंग टू द कलेक्टर टू डिनोट स्पेसिफाई इंडिकेट बाय एंडोर्समेंट और इज सर्टिफिकेशन वैलिडेशन अंडर इज हैंड ऑफ कलेक्टर ऑफ स्टैम्प दैट सच डॉक्यूमेंट हैज बीन ड्यूली पेड एंड इट नीड नॉट बी प्रोड्यूस्ड, दिस इज योर डिनोटिंग ड्यूटी. अब एक इंपॉर्टेंट आता है कि स्टैम्प ड्यूटी कब पे करना है. नाउ फर्स्टली इंस्ट्रूमेंट एग्जीक्यूटेड इनसाइड इंडिया, अगर इंडिया का ही मैटर है सो इट शुड बी स्टैम्प्ड बिफोर और एट द टाइम ऑफ एग्जीक्यूशन. एग्जीक्यूशन का सिंपल मीनिंग आई कैन से इज साइनिंग. ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि सोचो एक अग्रीमेंट है सेल डीड. अब सेल डीड बन गया है तो स्टैम्प ड्यूटी कब भरोगे? कॉमन सेंस इज साइन करते वक्त एट द टाइम बिफोर पहले ही भर के रख देते हैं वो लोग, पहले ही स्टैम्प पेपर खरीद के आते हैं और उसके ऊपर बनाते हैं, तो स्टैम्प ड्यूटी या तो पहले भरा जाता है या एट द टाइम ऑफ एग्जीक्यूशन, उससे लेट नहीं, साइन करते वक्त कर दो या पहले. नेक्स्ट, वॉट इफ इट इज एग्जीक्यूटेड आउटसाइड इंडिया? तो सोचो मैं कोई ट्रिप पे गया था घूमने फिरने और वहाँ पे टूर पे मैं किसी को मिला, कोई फॉरेनर को, और फॉरेनर को बोला कि भाई मेरा ये प्रॉपर्टी है आप खरीद लो, तो हम लोग ने वहाँ पे एग्रीमेंट बना लिया, सब कुछ डॉक्यूमेंट साइनिंग वहाँ पे हो गया, तो फिर इंडिया में आएंगे उसको देने के लिए प्रॉपर्टी, तो देखो कितने टाइम में भरना है. सो मे बी स्टैम्प्ड विद इन 3 मंथ्स आफ्टर इट बींग रिसीव्ड इन इंडिया. तो जैसे हम लोग इंडिया में आए तो पता चल गया कि डॉक्यूमेंट भी आए हमारे साथ में, हमको विद इन द नेक्स्ट 3 मंथ्स वो स्टैम्प ड्यूटी उसके ऊपर पे करनी है. अब सोचो स्टैम्प ड्यूटी नहीं पे की है, सो वॉट इफ द स्टैम्प ड्यूटी इज नॉट ड्यूली पेड? नॉट ड्यूली मतलब क्या, पे किया है बट कम पे किया है, तो कलेक्टर और स्टैम्प क्या, ही कैन इम्पाउंड द सेम. व्हेन आई से इम्पाउंड, सर्टेन ऑफिशियल्स कैन इम्पाउंड मतलब एक्शन ले सकता है, और उसको अगर लग रहा है कि इट इज इन द इंस्ट्रूमेंट दैट इज नॉट ड्यूली स्टैम्प्ड ही कैन इम्पाउंड द सेम. अब ऑब्जेक्टिव ऐसा पनिशमेंट लेने का या एक्शन लेने का इज टू प्रोटेक्ट द रेवेन्यू एंड द कोर्ट्स कैन टेक सुओ मोटो एक्शन. तो कभी कभार नोटिस आ जाता है कलेक्टर ऑफ स्टैम्प के पास है कि आपने ये ट्रांजेक्शन पे कम स्टैम्प ड्यूटी भरा है, एंड दे विल आस्क फॉर द बैलेंस पेमेंट. ना अगर कोई डॉक्यूमेंट विच इज रिक्वायर्ड टू बी स्टैम्प्ड एंड इट इज नॉट स्टैम्प्ड और इट इज नॉट ड्यूली स्टैम्प्ड या इनसफिशियंटली स्टैम्प्ड, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू ऑल्सो यू शुड नो विद द सेक्शन नंबर, सेक्शन 35. सो इट टॉक्स अबाउट इंस्ट्रूमेंट्स नॉट ड्यूली स्टैम्प्ड इन एडमिसिबल एज एविडेंस. तो सेक्शन 35 सेज कि जस्ट रिमेंबर द वर्ड यू नो इफ पेपर. ओके, सो फर्स्टली इट विल नॉट बी टेकन एज एविडेंस इन कोर्ट. अगर मैंने एक डॉक्यूमेंट है सेल डीड और मैं गवर्नमेंट के पास में जाके बोल रहा हूँ देखो इसने प्रॉपर्टी को ऑनर नहीं किया, इसने अग्रीमेंट ब्रीच किया, तो कोर्ट बोलेगा क्या आपने स्टैम्प ड्यूटी भरा? बोलो नहीं नहीं भरा. जैसे गवर्नमेंट को पैसे ही नहीं आए, आपको काई को हेल्प करें, हम आपको हेल्प ही नहीं करेंगे. सो इट कैन नॉट, नो इंस्ट्रूमेंट कैन बी टेकन एज एविडेंस इन कोर्ट. तो
एविडेंस में नहीं ले सकते, इट कैनॉट बी एक्टेड अपॉन, कोई अथॉरिटी तुम्हारी सुनेगा नहीं, नो बडी शुड एक्ट ऑन अ डॉक्यूमेंट जिसके पास स्टैम्प ड्यूटी नहीं भरा है, इट कैनॉट बी रजिस्टर्ड ऑल्सो, तो इट कैनॉट बी एक्टेड अपॉन, इट कैनॉट बी रजिस्टर्ड ऑल्सो, तो रजिस्ट्रेशन एक्ट के अंदर सर्टन डॉक्यूमेंट्स को हमको रजिस्टर करना पड़ता है गवर्नमेंट के साथ में, तो वो भी नहीं होगा, एंड इट कैनॉट बी ऑथेंटिकेटेड बाई एनी पब्लिक ऑफिसर, तो कोई भी पब्लिक ऑफिसर पी उसको नहीं टच कर सकता, कोई भी ऑफिसर रहेगा सिंपल बोलेगा आपने ड्यूटी नहीं भरा है मैं क्यों हेल्प करूँ, आप जाओ पहले ड्यूटी भर के आओ, ओके, एंड हाउएवर यू हैव टू रिमेंबर दैट एन इनसफिशिएंटली स्टैम्प डॉक्यूमेंट इज नॉट अ इनवैलिड डॉक्यूमेंट, इट कैन बी एडमिटेड इन टू एविडेंस ऑन पेमेंट ऑफ द रिक्वेस्टेड स्टैम्प ड्यूटी, तो तुमको बोलेंगे जाओ भर के आ जाओ। नाउ कभी कभार इनोसेंटली शॉर्ट पेमेंट हो जाता है, तो ऑफिसर बोलेगा जाओ ये बैलेंस है आपको मैं पेनल्टी नहीं लगाता हूँ आप जाके भर के आ जाओ। सो लेट्स सी इंस्ट्रूमेंट्स अनड्यूली स्टैम्प बाय एक्सीडेंट, सेक्शन 41 सेज वेयर अ पर्सन ऑन हिज ओन ब्रिंग्स हिज नोटिस टू द नोटिस ऑफ द कलेक्टर दैट द इंस्ट्रूमेंट इज नॉट ड्यूली स्टैम्प्ड, मैं खुद ही जाके कलेक्टर को बोल रहा हूँ कि मैंने कम भरा है आप नोटिस वोटिस मत भेज देना मैं बैलेंस भर देता हूँ। द कलेक्टर इज सैटिस्फाइड दैट द ओमिशन टू पे इज बाय एक्सीडेंट मिस्टेक अर्जेंट नेसेसिटी ही मे रिसीव द डेफिसिट अमाउंट and certify by endorsement that the duty has been levied. अब आता है valuation of stamp duty. Valuation of stamp duty मतलब क्या, let's say stamp duty लगेगा, let's say 2.5% is the stamp duty, but 2.5% is the rate, but ये rate किस पे लगेगा, तो वैल्यू पे लगेगा। अगर सोचो हम लोग ने ट्रांजैक्शन किया और 1 करोड़ का घर बेचा, तो स्टैम्प ड्यूटी कितने पे लगेगा, 1 करोड़ पे, सिंपल सी चीज है, तो वहां पे सोचो 10,000 रुपीज है, तो स्टैम्प ड्यूटी विल बी लेविड ऑन 10,000, ठीक है सिंपल। अब यहां पे देखते हैं वेयर द इंस्ट्रूमेंट इज चार्जेबल विथ एड वॉलरम, एड वॉलरम मीन्स इट इज ऑन वैल्यू, वॉलरम मीन्स वैल्यू इन अ करेंसी एक्सप्रेस्ड अदर देन दैट ऑफ इंडिया, तो सिंपल सी बात है, अगर ये सोचो 10,000 रुपीज नहीं है, मैंने अब्रॉड से कोई चीज परचेज किया हो जिसके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी लगेगी, अब्रॉड की शेयर बाई की है और यहाँ पे $10,000 लिखा है अग्रीमेंट के अंदर, $10,000 लगा है, तो स्टैम्प ड्यूटी किस पे लगेगी, लगा सके 2.5% ऑन दिस अमाउंट, ये पहले कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो सिंपल सी बात है जो एक्सचेंज रेट चल रहा है पहले वो कन्वर्ट करना पड़ेगा। सो सच ड्यूटी शैल बी कैलकुलेट इन द वैल्यू अकॉर्डिंग टू द करेंट एक्सचेंज रेट गिवन बाय द गवर्नमेंट, सिंपल सी बात है कन्वर्ट करो और फिर बाद में, तो एक्सचेंज रेट ढूंढूंगा मैं कि $1 इज ₹70, फिर उसको कन्वर्ट करके होगा। नेक्स्ट इज विथ रिस्पेक्ट टू स्टॉक्स, अगर लिस्टेड कंपनी है तो द लेटेस्ट प्राइस विल बी द वैल्यू, शेयर लेटेस्ट पे कितना चल रहा है वो वैल्यू होगा, इफ इट इज नॉट लिस्टेड इन द एवरेज प्राइस, इफ दे नॉट बीन डीलिंग ऑन द मार्केट ओनली देन एट फेस वैल्यू, एंड दूसरा इसके अमेंडमेंट एक्ट के अंदर भी वैल्यूएशन का प्रॉपर प्रोविजन दिया हुआ है फॉर शेयर मार्केट। नाउ कमिंग टू सेक्शन 24, हाउ टू ट्रांसफर इन कंसिडरेशन ऑफ डेट सब्जेक्ट टू फ्यूचर पेमेंट टू बी चार्ज, लेट्स सी, इन केस ऑफ सेल ऑफ प्रॉपर्टी सब्जेक्ट टू अ मॉर्गेज, तो सोचो मैंने एक घर लिया था, यहां पे मैंने घर लिया था, ओके, मिस्टर ए मिस्टर जेड ही बॉट अ हाउस एंड इट इज सब्जेक्ट टू अ मॉर्गेज, सोचो मैंने लोन पे लिया था तो मॉर्गेज के अंदर है, मैं ओनर हूं, एनी अनपेड मॉर्गेज मनी इफ एनी ड्यू ऑन द सेम शैल बी डीम्ड टू बी अ पार्ट ऑफ कंसिडरेशन फॉर द सेम, कैन यू रीड एंड एक्सप्लेन वॉट इट मीन्स,
If in the sale of property subject to a mortgage, any unpaid mortgage money, if any, तो सोचो यहाँ पे unpaid mortgage money लिखते हैं, unpaid mortgage money was let's say 20 lakhs. और मिस्टर जेड ये घर को क्या कर रहा है, मिस्टर ए को सेल कर रहा है. तो कैन आई से आई एम सेलिंग द प्रॉपर्टी विच इज सब्जेक्ट टू अ मॉर्गेज और उसके ऊपर उधारी का पैसा बाकी है, अभी मॉर्गेज का पैसा बाकी है. एंड मिस्टर ए इन रिटर्न हैज पेड मी लेट्स से 30 lakhs कंसिडरेशन. स्टैम्प ड्यूटी किस पे लगेगा, 30 lakhs के 50 lakhs? तुम ही देखो वो क्या बोलेंगे, सेल हो रही है प्रॉपर्टी की. अब ये 30 lakh दे रहा है क्योंकि उसको पता है कि इसको ये 20 lakh भी देना है, तुझे नहीं देना किसी और को देना है. तो अल्टीमेटली तो घर कितने का हुआ, 50 lakh का, क्योंकि ये लाइबिलिटी उठा रहा है ना, ये अभी तक अनपेड मॉर्गेज मनी है तो इसकी लाइबिलिटी हो जाएगी. तो इसको ये 20 lakh भी भरना पड़ेगा और अभी ये 30 lakh भी भर रहा है, तो घर टोटल वैल्यू कितना हो गया, 50 lakhs शैल बी अ डीम टू बी अ पार्ट ऑफ द कंसिडरेशन. तो जो भी अनपेड है इट इज अ पार्ट ऑफ द कंसिडरेशन ओनली एंड वी विल लेवी. नाउ एक दूसरा पॉइंट है, provided that where the property is subject to a mortgage is transferred, he shall be entitled to deduct from the duty payable on the amount of any duty already paid in respect of the mortgage. Very interesting. तो सोचो ये sad हो गया, Mr. A उसको 50 lakh पे duty भरना है, but Mr. A will say that ये mortgage deed पे भी stamp duty 1 lakh rupees की भरी थी, 1 lakh stamp duty was paid on this mortgage deed, so he is allowed to deduct that. क्योंकि वो तो government को मिला ही है ना property से, so only 49 lakhs will be his liability. Why? Because the party is entitled to deduct from the duty payable, the duty already paid in respect of a mortgage. Okay? So A owes B rupees 1000. ये अलग अलग ट्रांजेक्शन है, यू कैन रीड इट अप. ए मॉर्गेज इज अ हाउस ऑफ रुपीज 10,000 टू बी फॉर 5,000. बी आफ्टरवर्ड्स बाइज द सेम प्रॉपर्टी फ्रॉम ए, द स्टैम्प ड्यूटी विल बी ऑन 10,000. मॉर्गेज अ हाउस ऑफ अ वैल्यू ऑफ 10,000, तो 10,000 पे ड्यूटी लगना चाहिए, बट लेस द स्टैम्प ड्यूटी ऑलरेडी पेड ऑन द मॉर्गेज, सो टू बी 4 rupees दिस, और उसने जो भी स्टैम्प ड्यूटी पे रहेगा वो माइनस हो जाएगा. तो एग्जाम्पल देख के समझते हैं, यू विल अंडरस्टैंड. नाउ दिस इज ऑल्सो एन एग्जाम क्वेश्चन, कैन टेल मी वेदर यू कैन आंसर दिस. अतुल मॉर्गेजेस हाउस ऑफ अ वैल्यू ऑफ 50,000 टू विजय. आफ्टर सम टाइम विजय बाइज द हाउस फ्रॉम अतुल एट 25,000. तो हाउस कितने का है, हाउस इज ऑफ 50K. विजय बाइज इट फ्रॉम अतुल एट 25,000. डिसाइड वॉट अमाउंट विजय हैज टू पे इन द स्टैम्प ड्यूटी. क्या लगता है तुमको, सेक्शन 24 सेज दैट इन केस ऑफ अ सेल ऑफ प्रॉपर्टी सब्जेक्ट टू अ मॉर्गेज, एनी अनपेड मॉर्गेज मनी शैल बी डीम्ड टू बी अ पार्ट ऑफ द कंसिडरेशन फॉर द सेल. सो mortgage is a house of 25,000 for this. Vijay is ready to pay. What amount he should pay? He can deduct the mortgage money also. In the given problem, Atul mortgages a house of 50,000 to Vijay for 25,000. Afterwards, he buys the house from Atul. Stamp duty will be paid by Vijay on 50,000 less the amount he has paid on the mortgage. तो घर गिरवी किया होगा तो मॉर्गेज डीड पे स्टैम्प ड्यूटी जो थी उसको वो माइनस करने डिडक्ट करने मिलता है, ये उसका क्रक्स है. नाउ ई स्टैम्पिंग, दिस इज ऑल्सो पास्ट एग्जामिनेशन क्वेश्चन, वेरी सिंपल.
online stamping. You go and you pay. We know the benefits that you get of a e-stamping. So it's a computer-based stamping. You get an e-challan to the government. Benefits of e-stamping: within minutes, anytime you can pay, faster processing, safety, user-friendly. Then, can you ask, the another topic is, can you ask for refund of stamp duty? Stamp duty bhar diya and then you're asking for refund. So in these cases, refund can be claimed. One is stamp spoil ho gaya, misuse ho gaya, stamp duty in excess of it required, and when stamp is not required. Now this is in certain conditions are also there to this, but in these cases, if the conditions are fulfilled, you will get a refund. Ab pehla wala dekhte hain, unused stamps. Unused stamp forms. Is pe bhi refund milega on the unused stamp paper. Is allowed to banks and any other body corporates if approved by the chief controlling revenue authority. Let's take an example. Insurance company. Insurance company engages in business like giving like health insurance, fire insurance, life insurance, etc. अब ये सब पे तुमको stamp duty भरना पड़ेगा, तो तुमको लग रहा है हर time एक एक करके जाते होंगे कि ये लोग क्या करते हैं, they buy bulk stamp papers, bulk में stamp papers buy करते हैं, they buy bulk stamp papers. Now stamp papers की validity period होती है, let's say 3 months or six months, let's say it's 3 months is the validity period of that stamp paper. So bulk mein leke rakha tha because they foresee demand, but hua nahi, so unused reh gaye forms. So these institutions, only banks and body corporates, tum leke baithoge aur misuse nahi usa, tum refund nahi mang sakte, ye condition hai, aur wo bhi if approved by the controlling authority. So allowance is allowed if it is made within the time period and it is approved. So section 51 enables the chief controlling revenue authority to allow the refunds. Next, if we go to see spoiled or misused stamps. Now section 52 talks about misused. Misused mein kya ho gaya, ya spoiled stamps, kaise spoil kar sakte ho? What if I have accidentally, inadvertently, मैंने गलती से greater stamp duty लगा दिया than necessary, या मैंने एक पे stamp लगा दिया जिस पे stamp duty लगानी ही नहीं चाहिए थी, तो मेरे को application करना पड़ेगा within 6 months and then the authority if satisfied they can give me a refund. Every instrument written upon the stamp paper with an impressed stamp shall be written in such a manner that the stamp may appear on the face of the instrument that it cannot be used or applied to any other instrument. तो वो जो पेपर है उसके ऊपर मेंशन करना पड़ेगा कि ये स्पॉइल हो चुका है, इसके ऊपर कहीं भी अभी यूज नहीं होगा. Then comes certain important terms. Now first is stamp. Now stamp क्या होता है? We understood it's a tax on document, but इसका definition में section 2 subsection 26 में बोला है stamp means any mark, seal, endorsement by any agency authorized by the government and includes an impressed or adhesive stamp. Now stamp समझे, what do you mean by duly stamped? Duly stamped का simple meaning is when you have sufficiently paid the stamp duty. When the stamp duty has been paid adequately, it is called as duly stamped. Next is your conveyance. So conveyance simply meaning any instrument in which property is transferred. Property, whether it be movable or it be immovable, is transferred. It is called as conveyance. So sale deed is a conveyance, mortgage deed is a conveyance, क्योंकि वहां पे कुछ transfer हो रहा है, whether movable or immovable. You can mark it as important. Lease,
So this is given in your section 210 of your Indian Stamp Act. Market is super important, you should know. तो कन्वेंस क्या होता है, जो भी डॉक्यूमेंट में प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो रही है उसका एक स्पेशल नाम दिया हुआ है कन्वेंस, तो समझ में आ जाएगा अभी कन्वेंस बोलूंगा मैं, और कन्वे का इंग्लिश मीनिंग इज टू गिव, बट योर इट इज टू गिव प्रॉपर्टी. अब आता है इट इज एन इंस्ट्रूमेंट, तो इंस्ट्रूमेंट क्या होता है, सो इंस्ट्रूमेंट मीन्स एनी डॉक्यूमेंट जिसमें RTI हो रहा है, राइट टाइटल इंटरेस्ट इज बीइंग CDL of RTI, मतलब क्या, एनी राइट टाइटल और इंटरेस्ट इज बीइंग क्रिएटेड डिक्लेयर्ड असाइंड लिमिटेड और एक्सटिंग्विश इज कॉल्ड एज अ इंस्ट्रूमेंट. तो लेट्स टेक राइट्स टाइटल इंटरेस्ट इज बीइंग क्रिएटेड, सो एनी डॉक्यूमेंट इन विच rights are created is considered to be an instrument. So tell me one thing, if I sell the property, so I'm, or let's say if I'm buying the property, so I'm going to get rights, so sale deed is an instrument. Second, power of attorney, main tumhe right de raha hu, jao mere ko court mein appear karo, to wo instrument hai. Ek aur power of attorney matlab power de raha hu, jao mera ghar bech ke aao, to wo bhi ek power of attorney diya. तुम्हारा मीटिंग के अंदर जो प्रॉक्सी बैठता है विद दैट प्रॉक्सी फॉर्म इज ऑल्सो एन इंस्ट्रूमेंट. ठीक है, नाउ यू टेल मी विच इज अ वाइडर टर्म, इंस्ट्रूमेंट इज अ वाइडर टर्म और कन्वेंस. नाउ ऑब्वियसली इंस्ट्रूमेंट्स मे बी रिलेटेड टू प्रॉपर्टी और मे नॉट बी रिलेटेड टू प्रॉपर्टी. इफ इट इज रिलेटेड टू प्रॉपर्टी इट कैन ऑल्सो बी कॉल्ड एज कन्वेंस. So we can see conveyance is a narrower term and instrument is a wider term. ये भी हो सकता है not related to property. Example your proxy form, wakalatnama, or another simple word I can say power of attorney. कोई भी जिसमें right title interest दे रहा हूँ. Next is lease. Now lease क्या होता है, भाड़े से देना. लीज रेंट होगा, टेन्योर होगा और ओनरशिप ट्रांसफर नहीं हो रहा है, राइट टू एंजॉय ट्रांसफर हो गया, बाद में अपने को वापस मिल जाएगी प्रॉपर्टी. लीज ऑफ अ इमूवेबल प्रॉपर्टी इंक्लूड्स ऑल्सो अ पट्टा. अब ये सब देखेंगे वर्ड्स क्या है, काबूलियत, एनी इंस्ट्रूमेंट विच इज टोल्स ऑफ एनी डिस्क्रिप्शन आर लेट, एनी राइटिंग टू सिग्निफाई दैट द एप्लीकेशन इज ग्रांटेड, लीज for a lease intended to signify that the application is granted. Ab lease is also defined under section 105. Lease matlab kya, simple, bhaade se dena, meri zameen hai bhaade se diya to lease pe diya hai, lease rent milega, main transfer kar raha hu right to enjoy, ab main enjoy karta tha ab tum enjoy karo. Okay, for a consideration called as lease rent and ek bar wahan pe टेन्योर खत्म हो जाए द प्रॉपर्टी विल कम बैक टू मी, सो इट्स नॉट अ सेल. अब ये काबूलियत और पट्टा क्या है समझते हैं. कबूलियत कम फ्रॉम द वर्ड कबूले, कबूले मीन्स टू एक्सेप्ट एन ऑफर वॉज गिवन बाय द कंसर्न रियाद इफ ही हैज एक्सेप्टेड द ऑफर. तो पहले समझते ये पूरा इंट्रोड्यूस किसने किया है ऐसे सब वर्ड्स, तो ऑब्वियसली इट इज शेर शाह सूरी. मेजर्ड एंड क्लासिफाइड लैंड इन टर्म्स ऑफ प्रोड्यूस, तो कितनी प्रोड्यूस होती थी वहाँ पे, कितना एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है उसके हिसाब से लैंड को क्लासिफाई करते थे, कॉल्ड एज कबूलियत अगर तुम मान गए तो, एंड पट्टा एज एन इंस्ट्रूमेंट ऑफ सेटलमेंट. पट्टा प्री मॉडर्न टाइम्स अंडर विच द प्री मॉडर्न, मतलब मॉडर्न ये तो ऑब्वियसली तुम अभी के टाइम्स के नहीं है, पहले के हैं, प्री मॉडर्न इंस्टीट्यूशन. वेन अंडर द जमींदार्स एज अ कलेक्टिंग एजेंट ऑफ द स्टेट यूज टू इशू अ लेटर ऑन बिहाफ ऑफ द स्टेट ऑफरिंग अ ब्लॉक ऑफ लैंड टू अ रयात अंडर सर्टेन टर्म्स एंड कंडीशन. तो एक पट्टा मतलब एक एरिया देते थे तुमको, ये लो इतना एरिया तुम्हारा, और तुम पटरा क्या था, एन इंस्ट्रूमेंट बाय द कलेक्टर टू द कल्टिवेटर,
स्पेसिफाइंग टर्म्स एंड कंडीशन ऑन विच यू कैन कल्टिवेट, इट्स कॉल्ड एज अ पट्टा. इतना तुम्हारा पट्टा है, तुम एक्सेप्ट कर लिए ऑफर, तो मैंने लीज पे दिया तुम्हें, पट्टा इतना दिया कि तुम इतना प्रोड्यूस कर सकते हो इतना, और तुमने एक्सेप्ट कर लिया तो तुम हो गया कबूलियत. एंड टोल वी नो इज अ टैक्स वी टेक ओवर अ ब्रिज फेरी एक्सेट्रा. सो दैट कबूलियत एंड पट्टा इट कम इन द एग्जाम ऑल्सो. देन कम सिक्योरिटीज. नाउ द टर्म सिक्योरिटीज का भी एक डेफिनेशन थोड़ा एक्सपैंड किया है, वेयर दे हैव सेड इट ऑल्सो इंक्लूड शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट्स. तो पहले सेक्शन 2H ऑफ सिक्योरिटीज, मतलब क्या, वी नो इट इज अ वाइडर टर्म, इट इंक्लूड्स शेयर्स, डिबेंचर्स, बॉन्ड्स, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, डेरिवेटिव, सब कुछ इसके अंदर आ जाता है. तो बाई दिस अमेंडमेंट दे हैव एक्सपेंडेड द डेफिनेशन ऑफ सिक्योरिटीज. And that is it. We are done with the chapter. Now we begin with the exam questions. They asked difference between kabooliyat and patta. They asked what is e-stamping benefits. Then they gave that example of section 24. तो घर बेचते हैं तो mortgage का अगर घर है तो mortgage में जो stamp duty भरा है वो deduction में मिल जाता है. तो मैं अगर buyer हूँ and I have bought a property which is subject to a mortgage, तो मैं जानता हूँ कि वो mortgage में जो stamp duty भरा है वो मैं उतना minus कर सकता हूँ. Lease का definition बोला है, define lease. Then distinction between executed and execution. So under section 1, subsection 12, executed मतलब हो चुका है, past, and execution means signing. The same difference between signed and signature. Now what happens? Signature includes a mark by an illiterate person also. So kabhi kabhi illiterate person sign nahi kar sakte, to wo stamp lagate. An instrument which is chargeable with stamp duty only on being executed is not liable to be stamp, is not liable to be to stamp duty unless it is signed. Okay, so executed मतलब वो साइन होना पड़ता है. द कलेक्टर कैन रिसीव द स्टैम्प ड्यूटी विदाउट पेनल्टी एंड सर्टिफाई एन इंस्ट्रूमेंट एज ड्यूली स्टैम्प एज फ्रॉम द डेट ऑफ साइनिंग. देन द सेम एग्जाम्पल ऑफ द प्रोमिसरी नोट गिवन अंडर सेक्शन 17 कैन रीड इट अप. देन सेक्शन 4 हैज कम इन. Then your section 62, name the of the officers who can be liable in case of company issued share warrant without stamp duty. So obviously the company secretary, director, officer in default will be held liable if they have not issued proper stamp duty. That is it. We are done with the chapter.